तो गाइस आज हम काम पे आन के देखते हैं तो हमारे लिए सरप्राइज होता है और वो सरप्राइज ये होता है कि इन पीसों को छत पे ले जाना होता है और इन बॉक्सों में किचन का माल है, रेडीमेड किचन बनेगा। तो फिर हम दोनों भाई बिना देरी करके इन पीसों को ऊपर लाने लगते हैं और इसी तरह से हम सारा माल ऊपर चढ़ा देते हैं। और इस माल को ऊपर चढ़ाने में मेरी हो जाती है हालत खराब, मैं बैठ जाता हूँ आराम करने के लिए। और फिर हमारे कारीगर साहब इसे खोल के इसमें माल चेक करने लगते हैं और फिर वो किचन के बॉक्स ठोकने लगते हैं। वो पहले गिट्टी ठोकते हैं बढ़िया करके और फिर वो बॉक्स का पार्टीशन उन गिट्टियों में डालने लगते हैं और दोनों पार्टीशन लग जाते हैं। फिर वो उसमें बैक प्लाई डालने लगते हैं और बैक प्लाई डल जाती है। फिर वो उसके ऊपर का पार्टीशन डालने लगते हैं और फिर वो उसकी साइडों में से कंपनी वाले पेज खींचने लगते हैं और हमारे सारे बॉक्स बन के रेडी हो जाते हैं। हम बैठ जाते हैं आराम करने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, फॉलो करना मत भूलना।